असलकम वरक तबलीग की वजह से अल्लाह ने हमें इज्जत से नवाजा बहुत ही प्यारी कारगुजारी जनाब हजरत मौलाना इब्राहिम देवला साहब की तमाम दोस्त इस बयान को देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सद के जारिया है मेरे बुज़ुर्गों और प्यारे भाइयों एक बात पहली हमारी ये है कि आप हजरात को अल्लाह ताला का शुक्र करना चाहिए हाँ कि अल्लाह ने आपको दीन के काम की तोफीक देकर इस काम में आपको आगे कर दिया हाँ आप लोग आपको लोग इस काम से पहचानते हैं हाँ। आपको अल्लाह ने आगे बनाया इस काम में लगाया काम के तकाजे ओढ़ने की तोफीक दी ये बड़ी नेमत है कि आपको दीन के काम में अल्लाह ने लगाया है। हर आदमी ये सोचे ये रस्मी बात नहीं रिवाजी बात नहीं कह रहा हूं मूसा सलाम को अल्लाह ने नबुवत दी उनसे अल्लाह ने बातचीत की तो फरमाया मूसा इसका शुक्र करना स्तफे तो काला से तो का वकुम मे न शाकिन मूसा मैंने आपका इंतखा किया है मैंने आपको चुना है लोगों के दरमियान में से अपने कलाम के लिए अपनी नबुअत देने के लिए हाँ इसलिए इसकी कदर करो मूसा इस पर शुक्र करो हमको दीन की नामत मिली है तो क्या करना चाहिए कि इसका शुक्र करें इसका हक अदा करें शुक्र करने का मामला ये नहीं कि आप में हम लोगों में मशहूर हो जाएं ये शोहरत की तो अल्लाह के यहां कोई कीमत ही नहीं है शोहरत की कोई कीमत नहीं है सलाहियत अल्लाह देते हैं उन सलाहियतों को दिन पर लगाना है शोहरत से कोई फायदा नहीं है आदमी मशहूर हो जावे मशहूर बहुत हैं मकबूल थोड़े हैं हम भैया के राम के साथ दोनों बातें लोगों ने उनकी बुराया भी की हाँ क्या कुछ नहीं फरमाया सबर कर लो वा या लोग जो बातें करते हैं इस पर आप सबर करो बिना छोड़ो आप ठीक तो मैंने कहा कि अल्लाह ताला ने आपको इस काम में लगाया है इसका शिक्र करें हाँ ताकि ये नेमत और बढ़े हाँ और बढ़ाना चाहिए जो चीज बढ़ेगी वो बाकी रहेगी जो चीज बढ़ेगी नहीं वो बाकी नहीं रहेगी इसलिए लोग अपनी जरूरत के लिए माल बढ़ाते हैं क्योंकि रोज जरूरतें पैदा होती है अगर माल नहीं बढ़ाए तो जरूरतों का ऊपर नहीं होगा वो खत्म हो जाएगा इसलिए आगे बढ़ना काम में ये असल है काम में अपने आप को आगे बढ़ाएं हजरत उमर रदी अल्लाह हो अल्लाह के रास्ते वालों के बारे में ये फरमाते थे कि जो अल्लाह के रास्ते वाले हैं ये अपने आप को खैर के कामों के आदि बनावे थे कि दिन के काम करने वाले जो अल्लाह के रास्ते शादी में भी वक्का से अल्लाह के रास्ते में जा रहे थे उनके साथ दस हजार आदमी थे मजमा तेरे साथ जा रहा है इनको खैर के कामों का आदि बनाना ये सबक है आइंदा अल्लाह के रास्ते वालों के लिए कि वो अल्लाह के रास्ते की मेहनत करते करते अपने इन कामों के आदि बन जाए इन्हें कोई बोझ ही नहीं है जैसे आदत की चीजें सहूलत से हो जाती है नहीं मिलती तो तलाश करते हैं तो ये जरूरी है ये हर काम के हम आदि बने वो बहुत ही प्यारी कारगुजारी हज़रत मौलाना इब्राहिम देवला साहब की आप सब लोगों से इतमास है कि हमारे आने वाले सब बयानात को देखें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आइंदा भी हम आपको इसी चैनल पे अपडेट करते जाएं। शुक्रिया अस्सलाम वालेकुम